अगर आपके घुटने में दर्द रहता है, कट कट की आवाज आती है, सीढ़ियां चढ़ने में दर्द है, तो उसके लिए मैं बता रही हूँ 3 एक्सरसाइज। फर्स्ट एक्सरसाइज, दोनों हाथों को इस तरीके से रखो दोनों घुटनों के बीच। अब दोनों घुटनों से अंदर की ओर दबाओगे इन हाथों को। अब एक पैर को ऊपर उठाना है, 5 सेकंड के लिए होल्ड करके रखोगे और नीचे ले आओगे। दोनों पैरों से करनी है ये एक्सरसाइज। सेकंड एक्सरसाइज में एक टॉवल रोल ले लो, वो घुटनों के नीचे लगाओगे। अब घुटने से उसको नीचे की ओर दबाने की कोशिश करोगे, 5 से 7 सेकंड होल्ड करोगे, छोड़ दोगे। इसी तरीके से आपको इस टॉवल को अपनी एड़ी के नीचे भी लगाना है और फिर एड़ी से नीचे दबाना है। थर्ड, आपको 5 मिनट अपने पंजों पे चलना है और 5 मिनट अपनी हील्स पे चलना है। और एक क्विक टिप, 10 मिनट के लिए रिवर्स वॉक यानी उल्टा चलना और शुरू कर दो, आपका सारा दर्द गायब हो जाएगा।